डोंट यूज स्टोरी टेलिंग इन दीज फाइव सिनेरियोज। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपको लगता है कि स्टोरी टेलिंग हर जगह काम आती है, स्टोरी टेलिंग हर जगह यूज हो सकती है, तो स्टॉप, बिकॉज ये वीडियो इज नॉट द टिपिकल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच जगहें बताने वाला हूँ जहाँ पे स्टोरी टेलिंग कैन डैमेज योर रेपुटेशन, स्टोरी टेलिंग कैन रियली रूइन योर क्रेडिबिलिटी। आर यू रेडी टू लर्न दोज फाइव थिंग्स? Stay tuned for more. By the way, अगर आपने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो what are you thinking for? Go ahead and subscribe to this channel because अब मैं लाने वाला हूँ ऐसे कुछ amazing content जिससे आपकी स्टोरी टेलिंग, पब्लिक स्पीकिंग और कम्युनिकेशन जर्नी 2 to 5x होने वाली है। सो आई एम वेरी एक्साइटेड एंड इफ यू आर ऑल्सो एक्साइटेड, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। लेट स्टार्ट। क्या ऐसी पांच जगह हैं, कौन सी जगह हैं जहां पे आपको स्टोरी टेलिंग नहीं करना है? नाउ एज अ स्टोरी टेलिंग कोच माई सेल्फ, दिस इज वन ऑफ द नॉट टॉक्ड अबाउट आस्पेक्ट, वन ऑफ द थिंग्स दैट प्रॉब्ली नो अदर स्टोरी टेलिंग कोच और पब्लिक स्पीकिंग कोच will tell you, because सबको ही बोलता है you should use storytelling. I am telling you ये पांच scenarios में storytelling मत use करना, which are those, let's get started. Number one, when you have an extremely limited time. Let's see, आपके पास सिर्फ 5 मिनट का presentation है CEO के पास, investor के पास। उस 5 मिनट में अगर आप 4 मिनट story बोलेंगे तो there is a good chance कि आपका presentation उतना अच्छा ना हो। I'm not saying ki don't use storytelling, but you got to be careful of your time. So when your time is extremely limited and it is a high stake presentation, you want to make sure that you are going through your points with every second prepared, which means that probably going into elaborate story may not help you in that. And ye aap dekhoge kahi baar Shark Tank and aise शोज में होता है कि पीपल डोंट टेल टू मच ऑफ स्टोरी इन द फर्स्ट 5 मिनट्स। उसके बाद व्हेन द शार्क्स आस्क देम, टेल मी अबाउट योर स्टोरी, टेल मी अबाउट योर बैकग्राउंड, देन दे टेल द इलैबोरेट। सो देन व्हेन टाइम इज एक्सट्रीमली लिमिटेड, डू नॉट गो ओवरबोर्ड विद स्टोरी टेलिंग। नंबर टू, व्हेन डेटा एंड फैक्ट्स आर क्रूशियल। नाउ कुछ ऐसे ऑडियंस होते हैं जैसे फॉर एग्जाम्पल साइंटिस्ट, जिनके लिए हार्ड फैक्ट, फिगर, डेटा बहुत ज़्यादा क्रूशियल होता है, एंड फॉर राइट रीजंस एज वेल। लेट्स से यू आर मेकिंग अ मेडिसिन, अगर आप मेडिसिन बनाते हो तो इफ़ यू डोंट नो, इट टेक्स 10,000 कॉम्बिनेशंस ओवर अ पीरियड ऑफ 10 years टू गेट वन राइट केमिकल कॉम्बिनेशन। जब आपका इतना हाई स्टेक का इतना क्रूशियल है, यू कैन नॉट गेट इन टू स्टोरी टेलिंग एंड टेलिंग की यू हाउ डिड यू केम अप। सो वेन डेटा एंड फैक्ट्स आर क्रूशियल, यू गॉट टू reduce storytelling and you got to focus on what your audience need. Number three, when addressing a serious or sensitive topic. I'm not going to say storytelling empathy nahi create karti. Storytelling is actually one of the best ways to build empathy. But agar aap bina relevance ke stories ko use karenge in a serious or sensitive topic, it could also count as inappropriate. So you want to make sure कि आप जहाँ पे भी serious या sensitive topic चल रहा है, जहाँ पे you cannot play around with facts, you got to stick with that. You cannot introduce a story without any need of it. Second last, this is based on many presentations that I've given and I've seen others give, and that is there are certain audiences who need the technical information, direct answer. Now if you are, let's say if you have an audience of say engineers or architects or any of such audience which like the direct and straightforward presentation, wahan pe unnecessary story can actually break your reputation, can actually dampen your credibility. So when your audience is more direct, when your audience likes things straight and direct, your story should also be like that, or if not required, you can skip storytelling also. And number five is when we are trying to avoid any bias or subjectivity.
एंड वाई स्टोरी टेलिंग इज नॉट गुड इन सच सिनेरियो, बिकॉज स्टोरीज बाय द नेचर आर सब्जेक्टिव। एक ही सिनेरियो को मैं अपने पर्सपेक्टिव से बयां करूंगा, दूसरा अपने पर्सपेक्टिव से बयां करेगा एंड तीसरा अपने पर्सपेक्टिव से बयान करेगा। सो व्हेन वी आर टेलिंग स्टोरीज वी आर एक्चुअली ब्रिंगिंग द बायस एंड सब्जेक्टिविटी। तो जहां पे हमें बायस एंड सब्जेक्टिविटी को अवॉइड करना है, इट्स बेटर नॉट टू इंजेक्ट स्टोरीज। इफ देयर इज स्टोरी इज द राइट प्लेस, प्लीज गो अहेड, बट अननेसेसरी इंजेक्ट करना स्टोरी कैन लीड टू कैटास्ट्रॉफी। सो ये थे 5 सिचुएशन जहां पे आपको स्टोरी टेलिंग नहीं यूज करना चाहिए। नंबर 1, व्हेन टाइम इज एक्सट्रीमली लिमिटेड। नंबर 2, व्हेन डेटा एंड फैक्ट्स आर क्रूशियल। नंबर 3, जब आप सीरियस या सेंसिटिव टॉपिक पे बात कर रहे हैं। नंबर 4, जब आपकी ऑडियंस को डायरेक्टनेस प्रेफर करते हैं, वो इंजीनियर्स या आर्किटेक्ट टाइप के हैं। एंड नंबर 5, व्हेन यू आर ट्राइंग टू अवॉइड बायस और सब्जेक्टिविटी। यू सी दिस लाइन कैन सम इट ऑल। इफेक्टिव कम्युनिकेशन is all about choosing the right tool for the right situation. Storytelling can be a Swiss knife, but even a Swiss knife cannot be used everywhere. Similarly, storytelling bahut sare situations mein kaam aati hai, but not in all situations. So as a confident communicator, I want you to remember these 5 places where you should not use storytelling. As I say, until next time, keep learning, keep growing, and keep going out of your comfort zone. And yes, where you can, you must use storytelling. Take care. I'll see you in the next video.